दोस्तों एक विशेष जानकारी, कभी भी सर्विसिंग करवाएं या क्लच प्लेट डलवाएं तो इस जाली को अवश्य साफ कराएं। देखिए आप, ये एक ऑयल फिल्टर की तरह काम करती है। ये पूरी की तरीके से देखिए आप, अंदर जम चुका है। ये एम्बरियाँ है पूरी जम चुकी है। इसे अच्छी तरह साफ कराएं और उसके बाद ये देखिए दोस्तों, ये पूरी तरह क्लीन हो चुकी है। और एक विशेष जानकारी दोस्तों, कभी भी आप अपनी गाड़ी में कोई पार्ट साफ करा रहे हैं तो पेट्रोल का इस्तेमाल बिल्कुल ना के बराबर करें। अगर कोई ऑप्शन ना है तो उसमें ऑयल जरूर मिलवाएं, क्योंकि पेट्रोल बहुत हार्ड होता है। पूरी तरह से पूरी स्मूथनेस को छीन लेता है पार्ट की। और ओरिंग, जो रबर या ओरिंग के पार्ट हैं वो ख़राब भी होते हैं। तो एक चीज़ का ध्यान रखें इसका, कि पहली बात तो कार्बोरेटर या कुछ भी साफ करवा रहे हो तो एक अच्छे स्प्रे का इस्तेमाल करें। और मैं एक रेफरेंस में देना चाहूँगा कि DW40 स्प्रे आता है, उसका उपयोग करें आप, तो आपका कार्बोरेटर भी सही रहेगा। या फिर आप पेट्रोल की जगह पे डीजल का उपयोग करें या तारपीन का उपयोग करें तो बेहतर रहेगा। ठीक है दोस्तों।